यार जब से घर आया तुम लोग इसी पे गाइस बैठे रहते देखिए हो, चलो ये वीडियो यहाँ बनाओ पे चल के। कैसे मेरे बिल्ली समझ को आओ, ज्यादा फालतू बात नहीं, बोल रहा आराम है कुछ करने और, दो। बिल्ली को बाबा उसका जी हम थप्पड़ बिल्लू मार से बहुत दिया। बिल्ली कह परेशान रही हो अब गए हैं, वो कुछ बंद करिए कर। बाबा जी। फिर वो एक बाबा के पास जाता है, कहता है इसको अपने बाबा जी बिल्लू कोई पे छिड़क दवाई देना, दो। मेरा बिल्ली आशीर्वाद है हमें तुम्हारे बहुत साथ, परेशान तुम्हारी कर रहा है समस्या का सामने। समाधान हो जाएगा। बाबा कहते धन्यवाद हैं ये बाबा ले। जी। धन्यवाद क्या तेल लेने, कहता है 500 की पत्ती ला धन्यवाद दे। हो जो, धन्यवाद क्या कह रहा है, चल 500 की चलो पत्ती रख। बिल्लू तुमने मुझे बहुत अब परेशान जाता किया है वो है, अब बिल्लियों पे देखो। ये सब उस क्या जन छिड़क को रहा है बे, छिड़क रुक जा देना वरना मार कहते हैं खाएगा। बाबा, छिड़क देते हैं। और वो बिल्लू बिल्ली हो छोटी गए हो ना जाती छोटे, है। ये वो छोटे कहता है करने की अब आया दवा थी, मजा। अब तुम छोटे ही रहोगे। तो गाइस वीडियो बड़ा को करो यार, लाइक मालिक जल्दी, कीजिए, वरना वीडियो बीवी क्या बहुत मुझे गोद अच्छा में है, खिलाएगी क्या? एंड तक अरे यार कहाँ देखिए जा रहे हो, रख वीडियो के मुझे को। तो सुनो तो यार।